हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कावेश शर्मा। आज मैं आपके साथ अमेज़ॉन शॉपिंग हॉल शेयर कर रही हूँ, जो कि मैंने मार्च में ही ऑर्डर किया और मुझे ये इस तरह से रिसीव हुए हैं। ये देखिए, ये जो फर्स्ट प्रोडक्ट है इसके ऊपर ये फ्रेजाइल हैंडल विद केयर लिखा है, यानी इसमें कुछ ना कुछ ऐसी आइटम है जो कि डैमेज हो सकती है। तो वैसे तो मैंने एक वास ऑर्डर किया था, इसकी अनबॉक्सिंग आपके सामने ही कर रही हूँ ताकि अगर आप ऑर्डर करें तो आपको आइडिया हो कि आपको कैसे रिसीव होगा ये। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। और अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए। आपका प्रीशियस टाइम निकाल कर आप फीडबैक कमेंट बॉक्स में दीजिए और हो सके तो इसे शेयर कीजिए। ये देखिए, इस तरह से ये मुझे बबल रैप मिला है। अभी मुझे बहुत ध्यान से इसे कट करना पड़ेगा क्योंकि ये ना हो कि मुझे खोलते खोलते इसको मैं तोड़ दूं। तो बहुत केयरफुली मैं इसे ओपन कर रही हूँ क्योंकि एक बार पहले भी मैंने होम सेंटर का वास ऑर्डर किया था। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका भी लिंक मैं आपको नीचे दे दूँगी। वो मुझे डैमेज पीस मिला था, 2 बार डैमेज मिला था। उसके बाद फिर मेरे को जो है मेरे मनी है वो रिटर्न हुई थी। ये देखिए, इस तरह से ये पेपर में रैप है। ये होम सेंटर ब्रांड का है, काफ़ी अच्छा है, ओवल शेप में है ये देखिए, ये ऊपर जो है 99 रुपीज़ मेंशन है और ये मुझे 99 रुपीज़ में ही मिला है। हालांकि अब इसका जो प्राइस है वो अप हो चुका है, पर अगर आप इसे विश लिस्ट में डालेंगे तो कभी भी जब प्राइस इसका डाउन हो तो आप परचेज़ कर सकते हैं इसे। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। चाहे तो आप इसे सिंपल इसी तरह से रख सकते हैं। और ये देखिए, मैंने लोकल मार्केट से फ्लावर्स लिए थे और ये कितना अच्छा लग रहा है। सेकंड प्रोडक्ट जो मैंने परचेज़ किया है वो है ये ब्रश। इससे आप सोफ़ा को क्लीन कर सकते हैं, कारपेट को क्लीन कर सकते हैं, अपनी कार को क्लीन कर सकते हैं, अंदर सीट्स वगैरह को। तो ये स्टील का हैंडल है। इसे मैंने एक्चुअल में ओपन कर लिया था क्योंकि ये बस अमेज़ॉन के जो प्लास्टिक का रैप है उसमें ही थी, तो मुझे आइडिया हो गया था तो मैंने ओपन कर लिया था। सॉरी, मैं इसे ओपन करके नहीं दिखा पा रही आपको। वैसे भी ये ऐसा पीस है कि डैमेज होने के चांस कम हैं। तो हैंडल भी काफ़ी अच्छा है और इसके ब्रिसल्स भी काफ़ी सॉफ्ट हैं। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा प्रोडक्ट। ये देखिए, आप इस तरह से अपने कारपेट को, सोफ़ा को क्लीन कर सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी मैं दे रही हूँ आपको। थर्ड प्रोडक्ट जो मैंने परचेज़ किया है वो इस तरह से ये रैप है। इसी तरह से रैप किया हुआ मुझे क्लीनिंग ब्रश भी मिला था क्योंकि अमेज़ॉन वाले जो हैं, जो प्रोडक्ट डैमेज नहीं हो सकता उसे इसी तरह से पैक करके भेजते हैं। अदरवाइज़ वो बॉक्स में बबल रैप करके भेजते हैं अगर कोई डैमेज होने के चांस हो तो। ये एक मैंने चकला बेलना स्टैंड जो है वो ऑर्डर किया था। ये देखिए, जो बबल रैप है उसको भी इन्होंने अटैच किया हुआ है। पैकिंग बहुत अच्छी है। मैं इसी तरह अपने अमेज़ॉन हॉल जो है, शॉपिंग हॉल आपके साथ शेयर करती रहती हूँ और आगे भी करती रहूँगी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आपको मेरे जो वीडियो हैं इस तरह के देखने को मिलें। ये देखिए, ये स्टील में है, काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी भी अच्छी है इसकी। और इसमें जो है पीछे इन्होंने हैंग करने के लिए भी दिया है और चाहे तो आप इसे अपने प्लेटफॉर्म पर वैसे ही रख सकते हैं, किचन प्लेटफॉर्म पर। तो मैं तो इसे किचन प्लेटफॉर्म पर ऐसे ही रखूँगी क्योंकि मुझे ड्रिल नहीं करना इसे। और देखिए, रखने के बाद ये इस तरह से दिखाई देता है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये वर्थ बाइंग प्रोडक्ट है, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप इसे परचेज़ कर सकते हैं।